हेलो फ्रेंड, कैसे हो। आज हम आपको खांसी ठीक करने का नुस्खा बताएंगे। बहुत ही कम समय में, लगभग आधा एक घंटे में आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बिल्कुल देसी नुस्खा है, कोई भी बाहर की चीज नहीं है, सबको घर में ही मौजूद होता है सारा सामान। फ्रेंड देखो, हमने आधा नींबू लिया है। अगर कम रस हो तो आप पूरा नींबू भी ले सकते हो। अब हम इस नींबू को निचोड़ देंगे। एक चम्मच में या कोई ऐसा बर्तन ले लो जिसमें आप इसको गैस के ऊपर रखकर बना सको। बड़ा चमचा ले सको, जिसको आप कड़छी भी बोलते हो। और 2 या 3 काली मिर्च, बिल्कुल इनको बारीक पीस लो। नींबू का रस हमने निकाल लिया है और हमने बिल्कुल बारीक जो वो काली मिर्च ली थी उनको पीस लिया है। जरा सा नमक, काला नमक डाल के नमक स्वाद अनुसार डाल सकते हो आप इसमें। और आधा चम्मच शहद डालेंगे इसमें, जो सबके घर में मौजूद होता है। किसी को बाहर से कुछ भी सामान लाने की आवश्यकता नहीं है। अब हम इसको गैस पर रखेंगे बिल्कुल मीडियम, और इसको हल्के हाथ से घुमाएंगे। देखो फ्रेंड, हमारी दवाई बनकर तैयार है। साइडों में से देखो बिल्कुल उबली हुई है। देखो फ्रेंड, हम कोई डॉक्टर या कोई वो नहीं है, आयुर्वेदिक नहीं है। यह एक्सपेरिमेंट हमने खुद पर यूज किया है। ये हमने दूसरी खुराक बनाई है। एक खुराक हम सुबह बनाकर ले चुके हैं। खांसी आसपास भी नहीं है। जैसे गले में ऐसे बोलते हैं कुछ अटक सी गया है, वो आसपास नहीं रहेगा। बिल्कुल एकदम गला साफ हो जाएगा। हमारी दवाई बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसको जरा सी निवाई रह जाएगी तब इसको हम खा सकते हैं। और इसके खाने के बाद कम से कम 1 घंटा पानी नहीं पिएंगे। खांसी आसपास भी नहीं रहेगी। ओके फ्रेंड, जितना हो सके इसको शेयर करो, हमारी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।